आज दुनिया के 99% लोग छोटी छोटी सर्दी पर भी दवाइयों पर हजारों रुपए उड़ा देते हैं, जबकि असली इलाज आपकी रसोई में ही पड़ा है। अगर आपने यह अदरक वाली टॉफी एक बार बना ली तो सर्दी जुकाम, गले की खराश और बलगम सालों तक पास भी नहीं आएंगे। इसको बनाने के लिए 150 ग्राम अदरक को गैस पर हल्का सा भून लो, फिर चम्मच से उसका छिलका निकालकर छोटे टुकड़ों में काटकर मिक्सर में पेस्ट बना लो। अब एक पैन में 1 चम्मच घी गर्म करके यह पेस्ट डालो और 5 मिनट तक भूनो। फिर इसमें 100 ग्राम गुड़ डालो और तब तक पकाओ जब तक यह गाढ़ा पेस्ट ना बन जाए। इसके बाद 1-1 चम्मच काला नमक, हल्दी और काली मिर्च डालकर अच्छे से मिक्स करो और इस मिश्रण को बटर पेपर पर फैलाकर छोटी छोटी टॉफियां बना लो। बस तैयार है आपकी इम्यूनिटी बूस्टर टॉफी। ठंड में जब भी सर्दी, जुकाम, बलगम या गले में जलन महसूस हो, एक टॉफी खा लो। असर इतना फास्ट होगा कि आप खुद बोलोगे यह तो दवाइयों से भी ज्यादा तेज काम करती है। बच्चे हो या बुजुर्ग, सबके लिए यह नुस्खा वरदान है। अगर यह जानकारी सच में काम की लगी हो तो हर घर तक जरूर पहुंचाओ।